वर्ल्ड ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, इस्थमस ऑफ पनामा सेपरेट व्हिच टू ओशंस। आंसर है ऑप्शन डी, पैसिफिक ओशन एंड अटलांटिक ओशन। याद रखने का ट्रिक इस पनामा वर्ड में ही छुपा हुआ है। पनामा स्टार्ट होता है पी ए से, और पी से होता है पैसिफिक ओशन, ए से होता है अटलांटिक ओशन। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि इस्थमस ऑफ पनामा कौन से दो कॉन्टिनेंट्स को कनेक्ट करता है, तो ये कनेक्ट करता है नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को। ए से आपने याद कर लिया था पैसिफिक ओशन और अटलांटिक ओशन को, अब एन ए से याद कर लो आप नॉर्थ अमेरिका को, और नॉर्थ अमेरिका के जस्ट नीचे ही होता है साउथ अमेरिका, तो ये दोनों को इस्थमस ऑफ पनामा कनेक्ट करता है।